अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पैरट चकवाल टीवी। बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर भी कीजिए। आपके लिए रोज़ नई एक वीडियो हम लाएंगे। मिठू मिठू बेटे, जी माशाल्लाह 5 महीने का बच्चा है, तो अभी सेल्फ फीड पे आ रहा है आहिस्ता आहिस्ता। मिठू बेटे, मिठू बेटे, मिठू मिठू बेटे, मिठू बेटे, ये अभी बातें नहीं करता, अभी शुरू करेगा सीखना तकरीबन 2-3 मंथ के बाद, कम से कम भी ये 7-8 महीने के बाद बातें सीखना शुरू करते हैं। तो इंशाल्लाह जब ये शुरू करेगा, स्टार्टिंग करेगा बातें, तो वो भी आपको इंशाल्लाह वीडियो बना के दिखाएंगे। मिठू बेटे, मिठू बेटे, ये रात को मैं कमरे में बाहर ऐसे ही छोड़ देता हूँ भाई, खेले, थोड़ा सा एक्टिव हो। वैसे तो सारा दिन पिंजरे में रहता है, रात को ये होता है भी घंटा डेढ़ में बाहर निकाल देता हूँ। उससे ये होता है भी जो सा है ना पैरट, वो थोड़ा सा एक्टिव हो जाता है और खेलता है, फिर थोड़ी सी भूख भी लग जाती है और खा लेता है खुद ही, क्योंकि अभी इसने खाना शुरू किया है। पहले तो हैंड फीड पे था। मिठू, ये मैं ऐसे नीचे रख देता हूँ, चीज़ें डाल देता हूँ, तो ये फिर खुद ही खाना शुरू कर देते हैं। जी इसमें जो सी खुराक है इसकी, ये देखें बादाम में ये बीज हैं सूरजमुखी के, बाजरा है, ज्वार है इसके अंदर, चावल हैं, ठीक है, कंगनी है इसके अंदर, और ये इसके अंदर वो क्या कहते हैं, गंदम है इसके अंदर। और दिन को ये जो सा है इसको डाल देते हैं, ये कभी चने की दाल और कभी जो सा है ना रेड लोबिया जो सा होता है, वो रात को भिगो के रख देता हूँ, तो सुबह थोड़ा सा बॉईल करके तो वो फिर डाल देता हूँ, क्योंकि अभी इसकी चोंच जो सी होती है ना, बच्चा जब होता है तो इसकी नरम होती है, ये कोई चीज़ काट नहीं सकती, उसकी वजह से थोड़ा सा बॉईल कर देते हैं भी ये आसानी से खा ले। कभी चने की दाल डाल दी, कभी ये डाल दिया, और टमाटर वगैरह, अमरूद हो गया, सेब हो गया, कोई भी फ्रूट है वो डेली कोई ना कोई रख देता हूँ। खाता तो कम ही है, ये ऐसे ही पड़े हैं, अभी उठा के फेंक दूंगा, ख़राब हो गए। रोटी डाल दी, ठीक है, वो कैल्शियम भी रखी हुई है, और वो
नमक भी रखा हुआ है, क्योंकि इनकी आदत होती है, ये इनको नमकियात की कमी हो जाए तो ये फिर अपने जो सिपर हैं वो खाना शुरू कर देते हैं। मेरे पास दूसरा पैरेट है, वो खुद अपने खा जाता है, इसी वजह से। बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके तावन का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।